चाहे आप एक कानूनी शहरी मसला या मुजरुमाना मसले का सामना करने वाले फ़र्द हैं, इस बारे में कुछ बुनियादी मालूम जानना जरूरी है कि तुर्की में कानूनी मदद कैसे फराम की जाती है और वकील को कैसे रखा जाए अगर आपका कोई कानूनी मामला या तनाजा है तो एक वकील दर्ज खदमात में से इसे हल करने में मदद कर सकता है कानूनी मशावरत या मशवरा फम करना मुकदमा दायर करना या अदालत में अपने केस की नुमाइंदगी करना वकील रखने ऐसी पहले आपको यकीन करना चाहिए की इसके पास लाइसेंस है आप बार एसोसिएशन की वेबसाइट के जरिए किसी वकील का नाम बुनियत और लाइसेंस नंबर शामिल करके इनकी कानूनी हैसियत की तस्दीक कर सकते हैं अगर यह जरूरी नहीं है आपको वकील के साथ एक तहरीरी माहिदा करना चाहिए जिसमें नुमाइंदगी या खिदमत की शराइ का खाका पेश किया जाए और हमेशा याद रखें कि बैरूनी ममालिकैर तुर्क वकला चाहे अपने आबाई ममालिक में अहल हो तुर्की में कानून की मशक नहीं कर सकते तुर्की में वकला अपनी खिदमत की फीस के हकदार हैं। आप इस शराह पर गुफ्त शनिद कर सकते हैं जो सबसे कम फीस के पैमाने से ज्यादा हो याद रखें वकील की फीस के अलावा आप इन अदायगियों के जिम्मेदार हैं दरखास्त की फीसें नोटरी फीसें जहां जरूरी हो तो माहिर या गवाह की फीसें और अगर मुहिदे में इतफाक किया गया हो तो वकील के सफर के अखराज ये भी नोट करें कि आप किसी दूसरे फर्द के खिलाफ लाया गया मुकदमा हार जाते हैं तो आप फरीक मुखालिफ के कानूनी चारा जोई के अखराज और वकील की फीसों को पूरा करने के जिम्मेदार होंगे अगर आप फीस बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं तो कानूनी इमदाद के प्रोग्राम के लिए दरखास्त दे सकते हैं जिसे तुर्की में अदली कहा जाता है कानूनी इमदाद की दरखास्त करने के लिए आपको जारी तौर पर बार एसोसिएशन ऐसी रुजू करना चाहिए जो की एक सूबे में वुकला की पेशा वराना तंजीम है वो कानूनी इमदाद के लिए आपकी अहलियत का जायजा लेंगे आपके केस की बुनियाद पर आया इसके कामयाब होने का इम्कान है या नहीं और आपकी माली सूरत हाल की बुनियाद पर आपको दस्तावेजी सबूत जैसे कि मुख्तार की तरफ से जारी करदा गुरबत का सर्टिफिकेट जमा करवाने की जरूरत पड़ सकती है या आप सिविल सोसाइटी की तनजीमों से भी रहा कर सकते हैं जो आपकी मदद के लिए मालूम फराम कर सकती हैं और बार एसोसिएशन को रेफरल भेज सकती है कानूनी इमदाद दर्ज जेल शोबों का अहाता कर सकती है जी और खानदानी कानून मुलाजमत का कानून इंतजामी कार्रवाई और इकदाम के खिलाफ कानूनी कार्रवाई दिवालियापन और दिवालियापन का कानून कानूनी इमदाद गैर मुल्की और बैन अवी तहफ़ के कानून के तहत पैदा होने वाले मसाइल का भी अहाता कर सकती है मिसाल के तौर पर बैन अवी तहफ़ की दरखास्तें मुल्क बदरी के अहकाम इंतजामी हिरासत या रिहायशी इजाजत नामों के फैसलों के खिलाफ अपील लिहाजा चाहे आप अपने वकील की खदमात हासिल करें या कानूनी इमदाद के तहत किसी को मुकर्र किया जाए वकील की वही जिम्मेदारियाँ हैं उसे चाहिए कि वो आपकी खुफिया मालूम की हिफाजत करे अपने दस्तावेज को महफूज रखे काम के तकमील तक इसकी पैरवी करे मफाद के तसादम से गुरेज करे केस की मालूम की वजाहत और बातचीत करे और आपके बेहतरीन मुफाद को फरोग दे ये वीडियो सिर्फ मालूमी मकासद के लिए है जो गैर मुनाफा बख्श रेफ्यूजी सॉलीडेरिटी नेटवर्क रेफ्यूजी राइट टर्की के अश्तराक ऐसी तैयार की है